I want to show you a few charts. I'll start with Indusind Bank because I am negative about this. I have a target of 1032 at the bottom, currently standing at 1331. So if you all know, we have few patterns. I'll just display that what market is thinking and what personally I feel. So kind of again, HNS here. You can see that it's forming kind of pattern like this. Okay, this is one, this is merge, a kind of falling wedge as well, right? And you can see that RSI, falling RSI, right? So these, so this was the previous support. You can see 1332, right? It made it previously given a sell from 1451, made a low of 1268, reversal again, and then started selling again. So it is just trying to make a higher lows and then reversal. It might hit this channel again, and then a kind of wedge pattern. So what is this? It's a wedge pattern. Falling wedge pattern. So if we say falling wedge pattern, then it should rise very fast and sharp. Okay, so are we in a condition looking at the current numbers, current slowdown? I don't think so. Okay, when I merge this, when I merge this with volume, I'll show you one very different theme. Kuch cheeze aise hain jo bahut chilla ke bolte hain ki please mujhe samjho. और कुछ लोगों के पास टाइम है, कुछ के पास टाइम नहीं है. जिसके पास टाइम नहीं है वो शायद गलत प्राइसेस पे फंस जाता है और फिर वो निकल नहीं पाता. अब ये मंथली चार्ट स्ट्रक्चर है, बहुत गौर से देखना. ओके, वी ऑल नो दैट वॉल्यूमेटिक स्टोरी. हमें पता है कि कहाँ पे बॉटम कर रहा है, कितने वॉल्यूम्स बेस से निकलता है तो वॉल्यूम राइज हो रहा है. अगर हम कुछ इंडिकेटर्स की बात करें तो वॉल्यूम बेस काफी इंडिकेटर्स हैं जो आपको ग्रोथ किसी चार्ट में विद द प्राइस आ रहा है, वॉल्यूम ग्रोथ हो रहा है तो हमें एक अच्छा अपमूव देता है. आपको यहाँ से रिवर्सल नजर आ रहा है, यहाँ से आपको वॉल्यूम मिला है, यहाँ पे इसने बॉटम किया, फर्स्ट करेक्शन किया, आपको यहाँ पे वॉल्यूम मिला है, फिर रिवर्सल हुआ है. अब जब आप ये देखोगे, ये बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वॉल्यूम मूवमेंट्स हैं. अगर आप बहुत क्लोजली इसको अंडरस्टैंड करोगे तो इसमें चीज देखने वाली क्या है, ये कि जो फर्स्ट सेल, ये जो ऊपर से 2000 रुपीज से सेल आ रहा है, तीन महीने लगातार करेक्शन आई है, थ्री मंथ्स कंटिन्यूस करेक्शन, 1, 2, 3. सो ऑल थ्री कैंडल्स heavily sold from the top 2027, made a low of 1300. Damn it, what a correction, what a strong correction. Itni badi correction. Uske baad aapka ye green candle hai, just see the volume. It is just to save and a short covering, which you can easily say. FNO counter hai, to probably ye covering banta bhi hai. Aur reversal pattern. Uske baad teen attempt, fir volume sell hai, 1, 2, 3. Ek rise, 1, 2, 3. Fir ye green aapki candle hai, 1, 2, 3 सेल है. ये वाला जो बिगेस्ट कैंडल है, थोड़ा सा मैं आपको ये बता दूं, ये जो डॉजी फॉर्मेशन है, ये आपको जो ग्रीन दिखाई दे रहा है, ग्रीन वॉल्यूम दिखाई दे रहा है, इट हैज जस्ट क्लोज अ बिट फ्रॉम द ओपनिंग पॉइंट. तो आपका ग्रीन दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा नीचे होता तो आपको रेड कैंडल दिखाई देता. बहुत स्मार्टली सेल डाउन है, फिर आपका ये रेड कैंडल जस्ट फॉलो बिकॉज इट वॉज जस्ट अ स्मॉल शॉर्ट कवरिंग काइंड ऑफ, एक प्राइस क्लोज करने के लिए मैच किया गया है. Otherwise, it's a red. This is also red. This is also red. This is bit green. Again, matching की गई है. Price अगर इतना बड़ा volume green किया है, it should have reversed big. अगर ऐसा volume होता, a small closure on the opening price और आपका काम हो गया. You have shown this green and again a starting red. पर अगर आप इसको ये देखोगे, it's a falling wedge. आपको ये नजर आएगा कि यहाँ से reversal आए. Looking at current scenario, मुझे कहीं से समझ नहीं आता. I'm sorry. But the moment it breaks down. Okay, the first point is a morning star pattern, which is 1136, जो मैं I guess काफी groups में first target अपना बोल रहा हूँ, and second target is for the bottom is 1032. वो technically कैसे targets हैं, that's a different theory.
ये एक इंडसइंड बैंक है. ओके, इट्स अ वेटेज, इट हैज इट कॉम्पोजिशन. अब मैं आपको दिखाता हूं. देखो जो पीएसयू बैंक्स हैं, दे हैव ऑलरेडी गिवन अस अ गुड हिंट. ओके, इट्स व्हाट दैट वी आर नॉट एक्सेप्टिंग. जिस दिन ये प्राइवेट बैंक्स मारेंगे ना बॉस, ये छोड़ने वाले नहीं है. रीजन क्या है, प्राइवेट बैंक्स का एक्सपोजर जितने जितना भी है, आप इनेबल हाउसिंग में भी है या एसएमईज में, आईसीआईसी बैंक का बहुत ज्यादा है. इफ यू चेक, पीछे दो तीन दिन पहले देयर वाज अ न्यूज दैट आईसीआईसीआई बैंक्स पोर्टफोलियो इज द लार्जेस्ट पोर्टफोलियो विद एसएमईज, राइट. और अभी हम जब मिड कैप्स और स्मॉल कैप्स देखते हैं या एक एसएमई के फॉर्मेट को देखते हैं, दे आर स्ट्रगलिंग, दे आर हेवीली स्ट्रगलिंग, राइट. तो अभी ये समझ पाना बहुत मुश्किल है कि इन दिस एरा दे विल परफॉर्म. अभी वो आगे और अच्छे नंबर्स दिखाने वाले हैं या नहीं. ओके, आपको आईसीआईसीआई बैंक, इफ यू रिमेम्बर, थोड़ा सा पीछे चले जाएंगे. I'll just take that weekly chart structure. If you remember, there was a scam jab videocon ka hua tha, 3200 crores wala, I think. To hume ek bahut acha sell down mila tha niche, right? This was a rounding bottom, or I think Nifty bhi us time pe there was no event that this can sell, okay, out of the way, okay. So it was a limited exposure shown, right? Aur hame pata tha ki I think there was an image which was actually intentionally protected. Itna bada image hamare samne tha. Okay, Chanda Kochar, we all remember. Okay, so it was a kind of protection, a kind of belief, because ye jo era tha, ye Modi ka first wave era tha. Wo correction era nahi tha. Wo correction era nahi tha. Aur koi bhi aisi picture aana nahi chah rahi thi market mein jo ek negative format market mein paida kar de, right? So there was a kind of protection mode, and that's where the stock started moving up. Okay, aap agar ab monthly volumes dekhna start karoge, aapko same Indusind bank ki theory hi nazar aayegi. Aapko same distribution pattern samajh mein aayega, ek topping pattern samajh mein aayega, aur aapko ek rising wedge samajh mein aayega, jo ki ek correction deta hai, bahut sharp correction deta hai, right? Aur wo sharp correction स्टार्ट हो चुकी है. डिस्ट्रीब्यूशन अच्छा बन चुका है. सभी स्टॉक ने एक अपवर्ड वेव बनाया फॉर डिस्ट्रीब्यूशन. एग्जांपल हमने स्टेट बैंक देखा, हमने इंडसइंड बैंक अभी देखा, हमने आरबीएल बैंक देखा. तो शोन दैट करेक्शन, राइट. सो दिस इज ऑन अ वेज फॉर्मेशन, राइट. इट हैज गिवन अ फर्स्ट ब्रेकडाउन. हम ऑलरेडी आ चुके हैं. अगर आप डेली डिस्ट्रीब्यूशन में देखो, द स्टॉक हैज ऑलरेडी डन दैट डिस्ट्रीब्यूशन, राइट. अब ये बहुत स्ट्रगल कर रहा है अपसाइड जाने में. और अगर आप देखोगे, अगर आप ये लॉन्ग टर्म ट्रेंड लाइन लोगे, तो आपको इट विल बी क्लियर फ्रॉम दिस पॉइंट कि मैं और आगे नहीं जा रहा हूं. फर्स्ट ऑफ ऑल द करेक्शन इज ऑलरेडी स्टार्टेड, एंड आई विल टेस्ट द सपोर्ट्स एंड आई एम रेडी टू ब्रेक डाउन. So, इसमें जो करेक्शन आएगा, दिस करेक्शन कैन टेक इन टू द गैप्स ऑफ द प्रीवियस लोस. ये जो करेक्शन है कैन रेस्ट समवेयर ऑन 320 टू 310. ओके, इसमें भी थ्योरी है. ये आई गेस वंस वी डू सम एजुकेशनल क्लास, आई लेट यू नो दैट व्हाई दिस विल कम डाउन. बट अगर आप लॉन्ग टर्म, जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग, आपको जो डाइवर्जेंस है वो आरएसआई में नजर आएगा. आपको जो ये आप देख रहे हैं, इट्स अ क्लियर डाइवर्जेंस. प्राइस ने प्रीवियस हाई नहीं बनाया. अगर आप यहां देखोगे, लॉट ऑफ थिंग्स, आई हैव नॉट स्टडीड वन एंगल, आई हैव जस्ट ट्राई टू अटेम्प्ट बिगर. अगर आप ये देखोगे, वी हैव सीन अ प्राइस न्यू हाई, बट आरएसआई देखोगे तो आरएसआई ने नया हाई नहीं बनाया. तो अगर आप ये देखोगे, इट्स इन फॉलिंग ट्रेंड. ओके, इट इज जस्ट it is so weak, right? The stock has not corrected, but the moment it is below this 380 point,
It's a super trend support on the weekly front. Below the moment it is below, so exactly is 378.40. The moment it breaks that, okay. So we're gonna test the supports. The first support stands at 352 only. So I don't know what will bring correction in these private banks. Looking at charts, I don't know anything, right? Because we are the trend followers. So whatever chart says, whatever trades are happening, it's happening on screen. Volumes are punched on National Stock Exchange. We have to study the data. We need to understand the divergences. We need to understand the overall scenario. We need to see the picture which is beyond the mirror, right? So I think it's a good area to sell down. It's a good area to book your profit, right? So why I'm making your mind is that whenever any bad news comes, right, which will hit private sector banks or any reason, because we need a reason, we need an event to happen. It can be anything. So once the event is clear, we need a good big red candle. So that can come like anything. It can, first of all, I'm not, bringing any kind of panic, but whenever sell down comes, it can comes like this. So you can see this, okay. Ab tak yahan tak to bahut acha hai. इसने भी एक राइजिंग वेज बनाया है इसमें और उसमें दोनों में सिमिलैरिटी है इसने राइजिंग वेज बनाया है द मोमेंट इट स्टार्टेड फ्रॉम 644 फर्स्ट शॉट 501 एंड देन इट इज कंटिन्यूइंग राइट अब आप आईसीआईसीआई देख लो दोनों चार्ट स्ट्रक्चर में आपको क्या नजर आ रहा है So like this, okay. So ICICI is done, Indusind Bank is done. If you check Axis Bank is smart enough to correct it. It has made a high of, you can see this, made a high of 825, and since then it is falling. Okay. So abhi isme to ye to clear hai ki इसको कहां तक आना है नेकलाइन तक तो आना ही है ये नेकलाइन हो गया ये अगर इसने दोबारा राइज दिया और ये फॉलिंग आप अगर वीकली आरएसआई देखो इट्स प्रीटी ओवरसोल्ड तो प्रोबब्ली इट मे कूल ऑफ इट मे मूव बिट हाई अगर आप शॉर्ट टर्म देखोगे तो एक रेजिस्टेंस जोन आपको मिल जाएगा विच इज समवट हेयर या आप थोड़ा सा इसको इस पॉइंट तक भी लेके आ सकते हो अगर इसमें राइज आना है तो अगर हम वापस जा रहे हैं 11,300 तो सो वी डोंट नो दैट वेदर दिस विल मूव बिकॉज इट्स बीन इफ यू जस्ट सी दैट आई मीन व्हाई एंड फॉर व्हाट रीजन एक ये सेलिंग है एक फर्स्ट वीक ये टॉप बना ये इवनिंग स्टार बना 1, 2, 3, 4, 5 वीक्स फिफ्थ वीक में जाके हम लोग कंसोलिडेट करके एक डॉजी पैटर्न दे रहे हैं वी आर जस्ट मेकिंग कंसोलिडेशन एंड 1, 2, 3, 4. It's been 4 weeks. We are still consolidating. We are not able to move up. If this bank has strength, yaar, aap upar 825, 840 ke zone se you've been selling and you're still maintaining the bottoms. Okay, so somebody is selling who is informed, and people are buying who are just thinking that it is really oversold. Why not buy? Looking at this RSI reversal or something, it is made. अगर आप RSI को understand करोगे, तो इसमें divergence है, higher low बनाया और reverse हो रहा है. आपकी बात बिल्कुल समझ में आ गई. क्या ये out of the box एक fake high बनाना चाहता है and then it will fall? Possibly yes. अगर Nifty यहाँ से 11,300 गया, तो इसमें एक upward wing आएगा और फिर एक selling आएगी. अगर वो नहीं आई, अगर उसने यहाँ box के top को भी touch किया और यहीं से रिवर्स करके और अगर इसने लो अपना 637 तोड़ दिया जो कि बहुत अच्छा सपोर्ट अगर आप देखोगे इट्स अ गुड कंसोलिडेशन हियर तो ये सीधा जाके नेकलाइन पे रुकेगा दैट इज द एरिया ऑफ 534-35 आई एम प्रिपेयरिंग यू विद द स्टॉक्स रीजन बीइंग कि आपको डरना नहीं है जिस दिन निफ्टी 100-200 पॉइंट 750 पॉइंट 750 10,750 ये जब कंटिन्यूसली 150 पॉइंट 100 पॉइंट 150 पॉइंट ऐसा मारना स्टार्ट करेगा ना You should know which banks you have to short. पहले से आपका माइंड प्रिपेयर होगा आपके टारगेट्स होंगे तब बोलना पुनीत सर यू मजा आ गया आपने मेरी जो पुट्स हैं उसको एकदम बड़ा कर दिया सो तब वो 10-10 रुपए वाली पुट बिकेंगे 70 रुपए 80 रुपए दैट्स द एरिया टू कनेक्ट सो व्हाट यू वांट इज यू वांट टू ट्रेड इन मोमेंटम
मोमेंटम जब तक नहीं आएगा स्टे विद द सिस्टम, लोग कहें लॉन्ग है, वी आर लॉन्ग बिकॉज अभी की सिचुएशन में इट इज नॉट शॉर्ट, अभी की सिचुएशन में इट्स अ होप रैली व्हाट पीपल आर एक्सपेक्टिंग. तो एक होप रैली मैंने आपको एक्सप्लेन किया निफ्टी के चार्ट पे, अगर ये होप रैली जारी है तो बहुत अच्छी बात है, वी आर विद इट, वी विल प्ले, बट वी विल प्ले विद हेज, वी विल बाय इंश्योरेंस. एक्सिस बैंक आपको बाय करना है, गो बाय, बाय पुट ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है. नीचे डाउन साइड अगर 100 रुपीज का, 120 पॉइंट्स का इधर से है तो दोस्त ओपनली बाय करना इट इज नॉट एडवाइजेबल. वैसे हम लोग शॉर्ट साइड पे भी इफ यू वांट टू ट्रेड, अगर आपको ऐसा वेव नजर आता है, एक्सिस बैंक फ्यूचर्स में शॉर्ट किया, एक पुट आपने एक कॉल प्लस कर लिया, कॉल में आपका प्रीमियम गया 10 रुपए, 15 रुपए, व्हाटएवर, राइट, बट इट इज इंश्योर्ड दैट अगर आपका अपसाइड आ गया तो आपको ये 10-15 रुपए 20 रुपए प्रीमियम वाले लगने वाले हैं. बट अगर ये ट्रेड आपकी फेवर में आ गया, यही एक्सिस बैंक मुझे 120 पॉइंट्स नीचे मिलेगा. दैट्स अ क्लियर थॉट. ओके, तो ये चीजें, ये कॉम्पोजिशन हम इसीलिए देखते हैं कि निफ्टी में जो चीज दिखाई दे रही है कितनी सच्ची है और कितनी झूठी है. क्या हैवी वेट्स जो ड्राइव करते हैं वो क्या दर्शाते हैं हमें, अपसाइड डाउनसाइड, क्या वो स्ट्रेंथ नजर आती है या उसमें वीकनेस है और निफ्टी जबरदस्ती होल्ड की हुई है. तो बहुत सी चीजें हमें देखनी है. HDFC बैंक ले लीजिए आप, हैवी वेट सबसे बड़ा बैंक निफ्टी में 33%. आप ये देखिए, वी मेड अ हाई एंड वी मेड अ न्यू हाई. आप यहां डाइवर्जेंस देख लीजिए, RSI, यू कैन सी द वॉल्यूम पार्ट ऑल्सो, इट्स वाव. ओके, पिछले वॉल्यूम्स कहां बने थे, पिछले वॉल्यूम्स बने थे समवॉट यहां पे, वो बहुत अच्छा बॉटम था एंड सिंस देन बॉस कोई करेक्शन नहीं आई है, नॉट इवन वी हैव टच्ड दिस मंथली सुपर ट्रेंड, राइट. तो इसकी इंडिविजुअल करेक्शन नहीं हो सकती, हम मानते हैं चलो बहुत अच्छा बैंक है, बहुत बड़ा वेटेज देकर रखा हुआ इसको बैंक निफ्टी में, पर जब सब बैंक्स की वाट लगती है या ऑल बैंक्स विल गो इन वन वेव, तो बॉस प्रॉफिट बुकिंग तो इसमें आएगा. अगर फंडामेंटल करेक्शन नहीं आएगी तो प्रॉफिट बुकिंग तो इसमें आएगा. तो 2011 प्रीवियस लो हमने कैसे बनाया, देखो लास्ट ये जो मंथ था कितना आपने राइज कर लिया, a strong monthly evening star, all those taken my classes, a strong monthly evening star, jab bhi monthly evening star bana hai na boss, stock mein himmat nahi hui hai, right, okay, aur ab aap ye dekho ki ye jo strong selling aayi hai uske baad ek doji bana hai and still it is struggling boss, koi bounce nahi hai, it is still struggling. aap ye move dekhiye, can this cross the 2321, right? It is not possible. It is not happening. Just see the length. Just see the volumes. So, kisi ko agar distribution, if this stock has to distribute, it has to increase the price, show the volume matching, and that's where public get in. Yaar, I remember the 2300-2400 mark. People were buying HDFC like anything. It touched 2500. I guess because of the hopes. Hopes. So it has since what? 3rd November 2009, boss, 10 साल हो गए यार. You see the consumption, आपको CNX में निफ्टी का composition consumption में दिखाता हूँ. आप autos देख लो, सबसे पहले वही गिरे थे. You see that, वो तो बेचारे bottom steel sector देखो कहाँ आ गया. तो boss अभी जिसमें इसमें भी correction profit booking आएगा ना, it is going to test the previous lows. ये previous lows कहाँ बनेगा? ये rounding top का आप 1780 भी इसमें देख लोगे तो कोई बड़ी बात नहीं है. तो आई एम प्रिपेयर्ड बाय योर माइंड कि कौन सा स्टॉक कहां आ सकता है. और ये भी मुझे पता है कि अगर ये हुआ तो निफ्टी को नीचे लाने वाले भी यही होंगे. यू कैन नॉट सेल मेटल सेक्टर एनी मोर, यू कैन नॉट सेल फार्मास्यूटिकल्स एनी मोर, यू कैन नॉट सेल अदर एविएशन, यू कैन नॉट सेल. अभी क्या हो रहा है, ITC, हिनलीवर, रिलायंस, HDFC ट्विंस, बजाज ट्विंस, दिस इज लाइक जस्ट होल्डिंग ऑन टू निफ्टी. It is just like protecting and giving you PR, sab kuch theek hai, right? Par isme correction kaun dega? FIs will buy only these stocks. If you don't give them room, they have been selling since last two and a half, 3 years. You have to give them room.
दे आर द लार्जेस्ट होल्डर, कुछ वेटेज आना भी है, निफ्टी को दोबारा चलना भी है या और स्टॉक्स में पैसा आना भी है, तो ऐसे ही आएगा. और इस बार प्लीज ओपन योर माइंड, बहुत बड़ी मिस्टेक मत कर लेना ये समझ के कि कोई स्टॉक 200 रुपए था तो आज मेरे को 2 रुपए मिल रहा है तो आई शुड बाय. नो, वो कंपनीज में जीरो खत्म भी हो सकती है. यू हैव टू सी द कंपनीज जिनकी परफॉर्मेंस एनुअल ग्रोथ 15% से ऊपर है, सीएजीआर मेंटेन कर रहे हैं, उन्हीं स्टॉक्स को पकड़ना. या कोई रेवोल्यूशनरी सेक्टर जो ग्रोथ दे जाए, बैटरीज को दे जाए, आई मीन ईवीज में जो सपोर्ट कर जाए, जिसमें आपको ग्रोथ समझ में आए, वो स्टॉक्स में ही ग्रोथ आने वाली है. डोंट बाय वक्रांगी एनी मोर, या आरकॉम ले लिया या सुजलॉन ले लिया, ये सब चैप्टर्स आर गॉन, डोंट वेस्ट योर टाइम देयर. एक करेक्शन आने वाली है, बहुत अच्छी आने वाली है. जस्ट बी पंप्ड विद योर मनी, वी विल पुट द मनी एट राइट टाइम एंड दिस टाइम वी विल मेक मनी. आई हैव नॉट एडवाइज्ड हियर, आई एम नॉट एडवाइजिंग एनीवन टू पुट इन मनी, बट व्हेन आई से टू पुट इन मनी, आई थिंक दैट्स द टाइम टू पुट इन मनी. नहीं तो बोलोगे सर ने 18 साल के एक्सपीरियंस में हमें वो स्टॉक दिला दिया. अगर मैं 2018 में आपको चल के बोलता कि आप ये स्टॉक बाय करो तो आप मुझे याद करते, इसलिए नहीं कि मैंने आपको एडवाइस किया, इसलिए कि आपने दिलवाया क्या. मैंने आपको प्रोटेक्ट किया 2018 के जनवरी में, जस्ट गो थ्रू दैट वीडियो ऑन यूट्यूब. मैंने आपको बोला था दैट इज अ ट्रेडिंग ईयर, इन्वेस्टमेंट व्हाट लगेगी, दैट इज व्हाट इट हैज हैपेंड. Puneet sir, can you explain outside? That's never lie and you have to rely on them. Puneet sir, can you explain outside? Just avoid what people say. Yaar. And if somebody has to actually buy, they will buy on screen. Somebody wants to sell, they will sell on screen. How will get that information? You cannot get that information. You can only get the information once you analyze these chart. They will certainly tell you the truth. But aapko usko believe karna padega. Right, so that's the HDFC we've done, ICICI, right? So when I say this, right, if I say banking, ek mera target bank mein bhi likh lo yaar. I've given you that 9600 mark on Nifty. On bank Nifty, I think I should take another lecture. Why? So if bank Nifty, I say bank Nifty should touch around 21,000. One day, bank target, sir. Good support target point, and that will come. I've given you few bank analysis, the heavyweights. If correction is coming, to was bank Nifty aaj jo gira hai na, aap usko analyze karo chart ko, bahut maza aayega. Hello sir, so it is just maintaining the tops, is just trying to save you. The moment they are on testing lows, so this is your channel pattern, right? And since 16 we have entered this in long super trend move and we've been maintaining this month. We have made this evening star. Aap dekh rahe ho isme bhi ek evening star hai bank Nifty mein topping mein, which stock, right? Well, this is the evening star, yes, and this is continuing this month. Already 10 din ho gaye hain, we are struggling. Just see ki usne kahan enter kiya yaar, kaun se zone mein enter kiya. Just see this. एक ये लाइन है 27,700. आई थिंक इसको बहुत स्ट्रगल करना पड़ेगा इसको निकलने के लिए. और द वे इट इज स्टैंडिंग, इट इज वेरी वीक. ये जो ऑप्शन खरीदना बेचना इतना आसान नहीं रह गया है. लोग उसको कुछ नहीं करना, जो होप में ऑप्शन इंटरेस्ट ओआई बिल्ट अप करते हैं ऑन अ लॉन्ग साइड, उसको बस लोगों को अट्रैक्ट करना है. द मोमेंट इट इज हैवी, once the public is against 80-85%, they will trigger all those large cap stocks. So this is the band, this is the strong band. You can see the lows, you can see the highs. It is consolidating and then it went up and it is back to the previous band. It is ready to test the previous the super trend. Last 3 years I guess it is not touched, so it is ready to test this 25,342. And once it is tested, okay, it will take some time, a month, maybe month and a half. The moment it is below this 24,800 mark, the moment it is below 24,800 mark, was one single candle, 21,800. And that's where the panic is. See, I am free, totally free. I don't want to waste my money. I want, you know, I'm happy with that, what, 6%, 5% FD return. If I'm not trading with
stop losses, because if you're trading open, especially longs, avoid. I mean, save some money for your family. Okay, great. So that's what the Bank Nifty is. So the golden move.